जिस बात का डर था वही हुआ। MS धोनी ने ये डिक्लेयर कर दिया है कि IPL 2025 उनका लास्ट सीजन होगा और वो रिटायरमेंट लेने वाले हैं। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? रिसेंटली MS धोनी चेन्नई पहुंचे हैं IPL 2025 की तैयारी के लिए और उन्होंने एक यूनिक कोड वाली टी शर्ट पहनी हुई है जिसमें कुछ इस तरह के कोड से बने हुए हैं जो कि मोर्स कोड हैं। इन सभी कोड्स को डिकोड करने पर पहली लाइन में ये 3 लेटर बनते हैं ONE, सेकंड लाइन के कोड्स के अकॉर्डिंग 4 लेटर बनते हैं LAST एंड थर्ड लाइन के कोड्स TIME के लेटर्स को शो करते हैं। अगर तीनों लाइन के वर्ड्स को मिलाए तो ये होते हैं वन लास्ट टाइम। इसका मतलब ये है कि MS धोनी साइलेंटली डिक्लेयर कर चुके हैं कि ये इनका लास्ट सीजन है।